अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, क्या हाल है सबका। आप सबकी दुआ से मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे मैं बना रही थी चने की दाल और कीमा, जिसके लिए सबसे पहले मैंने जो है ना वो स्पाइसेस मिले 2 टीस्पून खाने का मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स और हाफ़ टी स्पून सॉल्ट। यहाँ पे 4 टमाटर मैंने ले लिए थे। ये दाल मैंने जो है ना वो भिगो दी थी और जो है प्याज कट कर लिए थे और कीमा भी धो। तो यहाँ पे 2 कप मैंने ऑयल लिया, उसके अंदर प्याज ऐड किए। जब मैंने 2 प्याज लिए थे उसको अच्छे तरीके से बारीक काट के, और यहाँ पे 2 जो है ना वो मिर्चें लेके वो काट ली थी। और यहाँ पे जो है ना अदरक लहसुन और मिर्चों का पेस्ट इसके अंदर ऐड कर दिया, तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया था। मिक्स करने के बाद जो है ना उसके बाद मैंने इसके अंदर कीमा ऐड किया और टमाटर फिर ऐड कर दिया। अच्छा, चिकन का कीमा ऐसे ना जल्दी से चिपक जाता है। और कुकर जो है ना मैंने पहले एक वीडियो शूट की, फिर उसके बाद मैंने दूसरी वीडियो भी इसी में ही शूट कर दी। मैंने कहा बस यार अभी क्या इसको मैं करूँ, जो हम तो वैसे भी जो है ना वो कामचोर लोग हैं। मेरे से तो गर्मियों में बिल्कुल काम नहीं होता है। मैं कहती हूँ बस आराम ही करूँ और कुछ भी ना करूँ। तो यहाँ पे टमाटर और मिर्चें मैंने इसके अंदर ऐड कर दी। अम्मी ने मुझे कहा अच्छी भुनी हुई दाल बनाओ और बहुत मज़े की होनी चाहिए। मैंने कहा क्यों नहीं, आप लोगों को एक शेफ़ मिला हुआ है। तो बस यहाँ पे कैमरा मैंने खुद ही पकड़ा था, इसलिए वीडियो थोड़ी सी इस तरीके पे हो रही थी। तो यहाँ पे देखते कि फ़ोन मेरे हाथ से गिर गया। तो यहाँ पे जो है ना हमारी दाल अच्छी तरीके से भुन गई थी, मतलब कीमा भुन गया था। चैनल को जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुझे और मेरी फैमिली वालों को दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। तो बस इसके बाद जो है ना मैंने इसके अंदर दाल ऐड कर दी थी, क्योंकि मुझे इतनी जल्दी होती है अच्छी खाना। आपको पता है मैंने 2 मिनट के अंदर बनाया, बस जल्दी हर कुछ कर करके पहले मैंने सारी चीज़ें अपने को रख दी थी कट पुट करके, कि मैंने कहा मैंने अकेले वीडियो भी बनानी है तो ऐसे में बहुत मुश्किल होगा। अच्छा, वीडियो बनाने के लिए ना बहुत मेहनत लगती है। मैं कहती हूँ बंदा जो है ना ख्वार हो जाता है। यहाँ पे मैंने डिस्पेंसर से गर्म पानी निकाला, मैंने कहा बस गर्म ही डाल के, और इसको जो है ना मैंने कुकर बंद कर दिया था। ये 2 सीटियों पे मेरा खाना बन गया था। और पता है मौसम कैसे है, कहाँ पे सर्दी हो रही है कहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, क्योंकि सर्दी तो दूर दूर तक, ये हमारे पेशावर में इतनी गर्मी है कि कोई हद नहीं है। और ये देखिए मैं जा रही हूँ ना रूम में रहने का, ये देखो इतनी गर्मी हो रही है, कोई 1-1:30 का टाइम हो रहा था, इतनी सख्त गर्मी हो रही थी ना कि कोई हद नहीं है। हर कुछ ऐसे खुश खुश पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए हमारी बुनी हुई दाल बन गई थी, कीमा दाल। एक बार ज़रूर ट्राई करना, और जो है ना चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और जो है ना गर्मियों में यही चीज़ें अच्छी लगती है, ये गोश्त और ये शोरबे ये सब मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है। यही चीज़ें जो है ना मैं आराम से खा सकती हूँ। तो बस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। दुआ में याद रखना। टेक केयर योरसेल्फ। अल्लाह हाफ़िज़।